हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप लोग। आज हम आप लोगों के बीच 2 दिन के बाद फिर से आ चुके हैं। एक सूचना देने के लिए। देखिए, जो ग्रेजुएट लेवल एनटीपीसी का जो थी टाइपिंग टेस्ट हुआ था, जो कैंसिल हुआ था, उसका डेट आ चुका था। लगभग उसका डेट भी आ चुका था कि 1 जनवरी से कुछ जनवरी तक होने वाला था, जो कि वो भी अब डेट चेंज हो गया और अब फिर से वो डेट को एक्सटेंड कर दिया, यानी बढ़ा दिया है। और अगला जो एनटीपीसी का जो टाइपिंग जो टेस्ट होगा ग्रेजुएशन लेवल वाला का, वो अब 15 जनवरी से स्टार्ट होगा। 15 जनवरी 2025, यानी कुछ दिन के बाद 15 जनवरी को स्टार्ट होगा, यानी 2 से 3 दिन के कल भर। तो आप लोग टाइपिंग में लग जाइए। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। और जिसका भी एएलपीओ टेक्नीशियन का एग्ज़ाम है, कृपया अपना पढ़ाई में लगे रहिए। चलिए ठीक है, मिलते हैं नेक्स्ट में। तब तक आप लोग मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक बाय।